Assalamualaikum. Nah, chiropractic center बाजार है और मान किफायत थी लोकेशन जाने के लिए सर हम मरकल लागले बख्तियार उस्ताद और एक नाइस मलकने दे दूंगा उधर ही जो मुझे लगा वीडियो पूर्ण वार माँ कुछ दा लगाना दे करे वीडियो पता उस पे 10 रुपए पारो को व्यूअर्स दा वो रही 10 ददी मरगरी लासे दा उगा कता राजी दा पर राजी देखिए दे अनबैलेंस है तकरीबन तो शियाटे का मसला होगा और तो नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब नर्वस सिस्टम तो पति वजह डिस्टर्ब दे चलता पूरा वर्टेब्रे जे कम दीदा पखपर जाए बंदी यानी सर्वाइकल थोरेसिक और लंबर की तो मसला शते ना मोहरी दी दी नहीं मिलता और ददो द लाइनिंग जे कम दे लासुनु ददी कायरोप्रैक्टिक जी कला उन तासु ता लका ट्रीटमेंट शुरू कइनो आगा बस्ता लाइनिंग पूरा चेक कइ द लासु आया दा बराबर दी यानी दी बराबर उसमें मुझे पूरा चीज़ के डिफरेंस है दस दा वरूड़ी दा यो खचना को तलंडा यो दा लाइन मंगा बिल्कुल सीधा कर उलास बिल्कुल सीधा का ब्याह पता लगी दा यो खचना को तलंडा यो उधरा तारी तब बिल्कुल हाँ मनस की दा ना खाना दा यो गुर दा लंडा दा उधरा दा खचना को तरह दो लाइन मंग बराबर नहीं चले उस पर दा को तरफ तम मंगरा शु बख्तियार खान गाड़ी तरफ दा बिल्कुल प्रिजर्व easy feel का बिल्कुल दा गोती मुंग तना बराबर नहीं सरी देखिए दा गोता यो गाटा गोता लंडा दा और यो उगदा दा दता वो बैक पेन हुई दता बस सर्वाइकल मसला है सटो और दी वक्त दता पर ये सट की हैवी पेन दता मुंग एडजस्टमेंट को रोड ता से साइड बांध रहा हूं साइड बांध दा हर चला दा ट्रीटमेंट पका दे उसको जोड़ दियो कना जोड़ दी कता नर्वस सिस्टम दी डिस्टर्ब भी नुता बांधी शुगर अटैक कई ब्लड प्रेशर दरबन अटैक कई हार्ट अटैक चांसेस ढेर शी और किडनी फेलियर बक्यूं ताकि ये आइज मतलब नजरों को सारा कमजोर शी एयर बांधी में मसला मुर्दी की नॉल तरह जिसता नर्वस सिस्टम पकड़ जाए बांधी स्पाइनल कार्ड मोहरेटोरी पर जाए बांधी दा ब्लड सर्कुलेशन हरे पुरोजी तकी जान बिल्कुल रिलैक्स करो बदन दा बिल्कुल साफ बासा दा पा दा बड़ाव का दिखा देता नम्मा तक प्रे दे माता प्रे जीकुम तखपति ताड़ा मका बदन बिल्कुल ढीला का जजता तो मामा द बॉडी जो कम पलाना ना पलाने असर दा सुवाल ओपन ये आवाज ता साउंड ता वकी रहा है साउंड ता वकी रहा क्लास त्योहार वे का क्लास दा पावर उड़ी तो दा L1 L2 L3 L4 L5 ये भी गाड़ी नमून फिक्स हो दी पर गाड़ी तक उस गुम हो सर क्या करता रहो दा पास पका शोगाना लगा दा L3 दी ता बुलाओ शी L3 गार्ड ना रखते और दा ब्लड सर्कुलेशन होता गई उस पर से दा से पूरा रिलैक्स अगर हम कुछ दा से हम तो कर जाएगी हम ना बोल दी हां दा से आप रवा सब वाला दा सुन रहा दा L3 L4 L1 L2 L5 दा पिंजो वाला मुझे मुंह तरह फिक्स हो दा हम नहीं और ये आवाज साउंड दिवाओ बिल्कुल दा तदीख पकड़ी का मसला शियाटिक मसला दी किदा कना शियाटिक का तदीख पकड़ी हां मा ता पता ना कम हो किदा और दी आवाज दी हो बिल्कुल दा मुझे बिल्कुल दिस परसेप्शन दी गाड़ी ना अखल जाए तरह बला खबर दा भी वर्स्ता हुआ रही छे बला मुता सुता कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट हर यो डॉक्टर की कायरोप्रैक्टिक नो द अगेन आपस करता तो बॉडी पेन व्यू द ब्लड सर्कुलेशन sta जो जाता टोली बाडा ता गुलाबी दा रगुना ब्लॉक भी तकरीबन जो मोहरी द खबर जाए ना बेजाय बिनो रगुना सरम ब्लॉक भी बाबा आगा पेन माने तासु यरी गई मा यो रजी या थोड़ा जी आगा आरजी तो भी बिहार रो आगा ब्लॉक खत्म शी ओपन ब्लड सर्कुलेशन बाडा ता करता शी हां तब बिल्कुल रोड़ी उल्टा समझ now the cervical the C1 C2 C4 C3 C4 C5 C6 C7 पूरी तरदीद है बोलते तमंगा द सर्वाइकल एडजस्टमेंट को या थोरेसिक को और या वो लंबर को थोड़ा सवाल जैसा तो हम सवाल अनुसार शादी उस पे मुंह वाला जाता हूं उबा संदा शादी हां टूल सा बाबा सिर बाड़ा है सवाल उबा सा धक्का से प्रसारों ने गुनावा हाँ दाखल जाए तो दिखा मोहरी सवाल उबासा और दे दो तब जब सर्वाइकल मसला तड़िए रहा जो टूल मोहरों आवाज़ों को तकरीबन भी जाए और आवाज़
सवाल बस बस दाग करे हाँ सवाल बस पूरा स्पाइनल कार्ड दी वर्टिब्रा खपल जाए तरह रखा दी मैंने जो मांगो तो हुआ लगा ना टूल बारो उस पल जाए मैंने दाग की नाश्ता रखा उसका सब आता तो फिलहाल पेन भी होगा ना बिल्कुल मैं रहेगा दर्द तब पूरा ब्लड सर्कुलेशन की मौजूद बरकरार की दिखा अब तकरीबन बाजार है सवाबाई बाजार चिच्चा तो हमको मोहरों की तकलीफ हुई मोहरों के गैप हुई ऑपरेशन ही होता निकले चिम्मातनी और क्रैकनी नुरातलेश जमून नंबर सर नोट कई 0342 9672 946 946 0342 9672 946 दा जमून नंबर दे किफ़ायत मरूम ने इस्तेमाल आ गई रातों नमक की टेलीफोन हो गई दादा से उछल बोला बाबा देर हो गई ओए खुदा सब लोग उस पर उसको से सिलाई कर दे इधर दादा को निकाल इधर तो सोगरो बोला बस ना मासू पास किन जातो पूरा सटवाड़ो रवाड़ो उसाड़ी लड़ पड़ जाए मामूली बनाई खैर है दबला की जो गुलाबी ढीला लामा पूरा एडजस्टमेंट है रिलैक्स सा करो दूर बॉडी में रिलैक्स हो ब्लड सर्कुलेशन हर जाए तब बरकरार क्षमता और घूम रहे करे वर्टिक रेज पर जाए तब सीधा उधर स्ट्रेट परम बख्तियार खान तस्तो अभी अमेरिकन खेम दी कि उस गोरा चिकम दरबा की ये पूरा तदा एडजस्टमेंट नफस ये पारा शेर हो गया और बख्तियार खान तदा कोई लेवनटा ये उदा वकना बस संग निसली दी पूरा होता बादी से बराबर निसली दी वक्ती मुंह बराबर निसली गोला बराबर दी कने उस बिल्कुल फल जाए रा लेकिन दा मुंह छेड़े दिन दी ददा मोहरी फल जाए तलड़ी उस वजह से उस तरह सर्वाइकल की कम एडजस्टमेंट लोग दामंगा पटावल बांधी तो दा इलाज जल्दी मलकून इलाज न तो यूरोप कंट्रीज इलाज दे और नवे इंट्रोडक्शन देता एक इलाज का फजल जरा अल्लाह डेर शेखर तो ऑपरेशन न बच रखा और जब कोशिश तरह जे मुंह देर शेख ज़्यादा न ज़्यादा खलक ऑपरेशन न बच तो का एक्सपेंसिव भी डेर ज़्यादा ग्रांड में परिमाणन का मुश्किलात भी और चिच्चा तो हम दा तकलीफ भी रात लेशी दा जब दगा अपन ना मरा वाला बदन बिल्कुल रिलैक्स का सर ना बिल्कुल साव बासा सटना साव बासा साव बासा ए सुन निश्ते साव बासा ए सुन निश्ते दासी रिलैक्स का बिल्कुल दा सिर्फ एडजस्टमेंट है हां नोट से निश्ते जब दगा अपन ना मरा वाला आवाज दी और साउंड मोड़ देख रहा साउंड और है रिलैक्स रिलैक्स से बिल्कुल सुनो वो जगह शी या खैर बिल्कुल पूरा स्पाइनल कार्ड दे जाता रहा है थोड़ी मुख्य दे सर्वाइकल वीजा है दिला ना दिला के प्लॉक पड़ा तर दी जाए तर दी पुरटो तो सुनो हां बिल्कुल बस ऐसे ही शो स्पाइनल कार्ड दे बराबर शफा बस तो उसमें दिला का तो पास है सुन निश्ते दिला का उस परिवर्तित रेफर जाए तजी का ना अब हम गदा से को तो साइड नु ना गुरु कंदा से का दिला का सट साथे हुआ सा तो को मना बस सिर्फ मामूली एडजस्टमेंट देखा ना थोड़ा सा निश्ते तर घर कई ذكر يقول ذات تباسا ولا كنا اختيار خان دې دا وګو شو کوي دام بالکل برابر ده ما شاء الله زول خپل ځای راني تاسو مخینه فرنٹ نو ته وګورئ ودي خاندل کنه بالکل ما شاء الله ودي خاندل یو ځل بیا وخاندل نه ما ته وایي مکمل एडजस्टमेंट ضرور شوی کنه دا اوس ټیک شه او بالکل برابر شو تا داسې کار وکړه ودي خاندل وخت راځي دی پیوارو کته پوښتنه کړم بس یې پوزي غما داسې کا دوزه اشاره لاسمو کړل ته دی دا C6 او C7 ورټیبل دا تاسو مونږ एडजस्ट کوو دا एडजस्टमेंट ورکو داسې کا په لاسمو ته راغلا پرې دا ماته بس ګور وتا دا څنګه لږه تا بوزم نو کتا دا 12
سټ می تړته ورې په کتا بارا کتا بارا اور دواره وکړه دې پکار کو تاسو څه نه بالکل صاحب اوس ته چیک کوو چې په خپل ځای کې نه تاسو دې نه څه دې نه څه دې موږ څوک خوګو نه دا ډېر پولایټ طریقې سره او چې کوم ځای ډېر زیات لکه سینیري مینز مغري د کلونو ډېر زیات دي معمولي هونه کې پړک پړک کوي لیکن دومره پینفول دا نه دی ټریټمنټ نه دی دومره ها وګورو څنګه تاسو کوئ تاسو ته وکړه د سن فیل کوي راشه تاسو ته وکړه بغیر څه میډیسن بغیر څه سرجري ته موږ اډجسټمنټ وکړو لا دې په دا شیاټیک مساله کومه پکې و دې سم دې د خپل دې کې دې پاسه سم کې هم نه په اوټو ځکه چې دا ډول له سونو دې پاسه کې پکا ته دې ورو کې د باډي ودا دې زور دې راځي راول مطلب تصور اكثر شیاټیک مساله ریلیکس کې پکا دا شیاټیک ایکسرسایز دی کله تاسو دا د پین محسوسي کی دا خو بیا واچو اوسای کې مکینی او د باندې با ټول نه کې تر دا یې نه دا زور سره بس راغلو دا راغلو دې څه یو دا just like that دا وره دا تاسو کو څنګه فیل کی صحیح دی دا واچو سټ تار تا پتا बिल्कुल सही जबरदस्त जबरदस्त معمولی درد بخیر دی دا مطلب ټیک دی जबरदस्त ډاکټر صاحب ډیر شکریہ